जुल के काम करने का वक्त आए आज वो सवाल पूछ रहा है सवाल कर रहा है राज्य और केंद्र सरकारों को इन लोगों को भरोसा देने का जिम्मेदारी प्रधानमंत्री होते हुए आपके ऊपर तेलंगाना मुख्यमंत्री मेरा ऊपर बहुत बड़ा जिम्मेदारी है ये जिम्मेदारी निभाने के लिए हम तैयार है हम राजी है, है। यहां पर कोई राजनीति करने का इरादा हम लोगों को नहीं है हम लोग केंद्र सरकार को मदद करने के लिए साथ मिलकर काम करने के लिए हम तैयार है जब तक आप ये पूरा जनगणना में जातिगणना करने के लिए तारीख तय करो उसके आगे टर्म्स ऑफ रेफरेंस तय करो उसके आगे प्रोसेस पूरा तैयार करो उसके बाद ये पूरा मिलने के बाद ये डेटा लेकर क्या करना है वो एक बड़ा सवाल अपने सामने खड़ा है इसीलिए हम लोग एक्सपर्ट्स को जस्टिस सुदर्शन रेड्डी कंचे अले या प्रोफेसर शांता सिन्हा से एक को कमिटी डाले पूरा डेटा देके हम लोग क्या मदद कर सकता है इन लोग लोगों हर जाति के लिए हम क्या कर सकता है ऑल दीज आर एक्सपर्ट इन द सोसाइटी दे हैव रिच एक्सपीरियंस उनके एक्सपीरियंस से हम सुझाव लेके सरकार आगे बजट में एम्प्लॉयमेंट में एजुकेशन में हर जगह में उन लोगों का हक देने के लिए हम लोग कोशिश कर रहे हैं इसीलिए आज केंद्र सरकार को धन्यवाद कहते हुए आगे जो रास्ता खोलना है आगे जो सवाल अपने सामने खड़ा होने का मौका है ये सवालों को जवाब हमारा एक्सपीरियंस है आप ले लो हम लोग केंद्र सरकार के साथ बोल के काम करने के लिए हम तैयार हैं मीडिया मित्र नीक अंदर की तलिस वंदर ये देश पन्म బ్రిటిషర్స్ ఈ దేశాన్ని పాలిస్తున్న సందర్భంలో ఈ దేశ జనాభాలో ఉన్న వాళ్ళ కులాల వారిగా వివరాలు సేకరించడం జరిగింది దాదాపుగా వంద సంవత్సరాల నుంచి ఇప్పటి వరకు మళ్ళీ ఈ పూర్తి స్థాయిలో సమాచార సేకరణ జరగలేదు రెండు వేల పదిలో మన్మోహన్ సింగ్ గారు శ్రీమతి సోనియా గాంధీ గారు యూపీఏ చైర్పర్సన్గా ఉన్నప్పుడు ఒక ప్రయత్నం చేసిన సమాచార సేకరణ చేసిన